दोस्तों, दुनिया में सबसे पहले हवा में उड़ान भरने वाला इंसान एक मुसलमान था। हमें बताया जाता है कि सबसे पहले राइट ब्रदर्स ने उड़ान भरी, मगर उनसे पहले भी एक साइंटिस्ट इस काम को अंजाम दे चुका था, जिनका नाम था अब्बास बिन फरनास। ये आज से 1200 साल पहले स्पेन के शहर कुर्तुबा में रहा करते थे। वो परिंदों को देखकर ही सोचते कि जब परिंदे हवा में उड़ सकते हैं तो हम इंसान क्यों नहीं उड़ सकते। और फिर उन्होंने एक ऐसी मशीन बनाकर तैयार की जिससे ये हवा में उड़ सके। उन्होंने इस मशीन में पक्षियों के पंखों की तरह ही पंख बनाए, और जब उन्होंने कुर्तुबा के एक टावर पर खड़े होकर उड़ान भरी तब पूरा शहर ये मंजर देख रहा था और सभी हैरान थे कि कैसे मुमकिन है, क्योंकि पहली बार किसी ने हवा में 10 मिनट तक उड़ान भरी। खैर, ये मशीन ठीक से लैंड नहीं हो पाई और अब्बास बिन फरनास घायल हो गए, मगर फिर भी उन्होंने इस पर एक किताब लिख डाली। क्या आपको किसी मुस्लिम साइंटिस्ट का नाम याद है?